अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरी तरफ से आपको सलाम। ये हमारे घर के साथ बंगला है, उनमें मोर ये रहते हैं। ये हमारा साहब का मोर है। कभी कभार हमारे घर पे आ जाते हैं। ये देखिए कितना खूबसूरत परिंदा है। हर कोई आदमी इसको पसंद करता है। हर कोई लोग इसको पसंद करते हैं। ये कितना देखो अच्छा परिंदा है। कितने इसमें रंग भरे हुए हैं। अल्लाह ताला ने कितने इसमें अच्छे रंग भरे हुए हैं।